हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं साउथ इंडियन फेमस टोमेटो रसम। ये बनाना बहुत ही इजी है और कम समय में बन जाएगा। अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। हाफ केजी टोमेटोस लिया है। टोमेटो इस तरह कट करके एक बड़ा सा पतीला में डाल दें। टोमेटोस को पतीला में डालने के बाद एक एक करके सारे मसाले ऐड कर लेते हैं। 1 टेबलस्पून क्रिस्टल सॉल्ट डाल दिया है। नॉर्मल सॉल्ट भी आप यूज़ कर सकते हैं। आधा टेबलस्पून हल्दी डाल दें। 2 टेबलस्पून चिली पाउडर ऐड कर दें। 1 गिलास पानी ऐड कर लें और 5 से 7 मिनट तक इसे बॉईल कर लें। मीडियम फ्लेम में आप इसे बॉईल कर लें। इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो करें ताकि रील्स और अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। टोमेटोस ऑलमोस्ट बॉईल हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं इमली। इमली आप लेमन साइज डाल सकते हैं। इमली डालने के बाद अच्छे से मिलाएं। मिलाने के बाद 2 से 3 मिनट तक इसे कुक कर लें। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर लें। स्पून की मदद से इस तरह मैश कर लें। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें और हाथ से सारा पल्प निकाल लें। इस तरह अच्छे से टोमेटो पल्प निकालने के बाद इसे साइड में रख लें। चलते हैं तड़का बनाने। एक पैन ले लें। 2 टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल डाल दें। तेल को थोड़ा गर्म होने दें। अपनी चैनल में हमने पेपर रसम भी बनाया था, वो वीडियो आप ऊपर आई बटन में देख सकते हैं। 1 टेबलस्पून राई डाल दें। 1 टेबलस्पून जीरा डाल दें। 2 लाल मिर्च डाल दें। मुट्ठी भर कड़ी पत्ता डाल दें। आधा मिनट के लिए इसे सौटे कर लें। अब 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दें। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने घर पे ही बनाया था, वो वीडियो आप ऊपर आई बटन पे देख सकते हैं। सारे मसालों को 2 मिनट के लिए सौटे कर लें। हमारा तड़का रेडी हो चुका है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें। इंग्रेडिएंट्स के लिए आप कमेंट सेक्शन देख सकते हैं। अब इस तड़के को रेडी किया हुआ रसम में डाल दें। आधा टेबलस्पून जीरा, आधा टेबलस्पून काली मिर्च को दरदरा पीस लें और इसमें ऐड कर लें। इस पतीले को वापस गैस पे चढ़ा दें। मीडियम फ्लेम में हम इसे बॉईल कर लेते हैं। 3 से 5 मिनट तक हम इसे बॉईल कर लेते हैं। 1 टेबलस्पून रसम पाउडर ऐड कर लें। सारे मसालों को अच्छे से मिला लें और इसे एक उबाल आने दें। देखिए, एक उबाल आ चुका है। अब साफ किया हुआ धनिया पत्ता को इसमें काट के डाल देते हैं। हमारा रसम ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब इसे अच्छे से मिला लें और सर्व कर लें। ये रसम आप प्लेन स्टीम राइस के साथ खा लें, बहुत ही बढ़िया लगेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अपनी फीडबैक को कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। ये टोमेटो रसम बहुत ही यूज़फुल है, जैसे कि अगर आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है या फिर कोल्ड और कफ के साथ आप बहुत परेशान हैं, ये रसम बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।